بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين وعن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس صلوات افترضهن الله تعالى من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وسجودهن وخشوعهن كان له على الله أحد أن يغفر له ومن لم يفعل فليس له على الله أحد إن شاء غفره وإن شاء عذبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم سامعین ہم نے آپ حضرات کے سامنے سورۃ البقرہ کی بڑی مشہور آیت تلاوت کی ہے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہم نے بیان کی ہے اس آیت اور اس حدیث میں اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حفاظت کا حکم دیا ہے حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی اے لوگو تم نمازوں کی حفاظت کرو خاص طور سے بیچ والی نماز کی وقوموا للہ قانتین اور سکون اور خاموشی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے لیے کھڑے رہو یعنی نماز قائم کرو نماز پڑھنے والوں کو آج دیکھا جاتا ہے بہت ہی لاپرواہی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں اور آج سے نہیں شیطان اولاً تو انسان کو سوچتا ہے کہ نماز سے روکے لیکن اگر انسان نماز سے نہیں رکتا تو شیطان مسجد تک اس کا پیچھا کرتا ہے کہ نماز پڑھ رہا ہے تو ایسی نماز پڑھوائے جس سے اس کی نماز بھی قبول نہ ہو اسی لیے ہمیشہ سے ہمارے علماء ہمارے اکابر ہمارے اہل علم جو ہیں برابر لوگوں کو نماز کی تاکید کرتے اور نماز کے آداب بیان کرتے اور کسی کو دیکھتے کہ نماز غلط پڑھ رہا ہے تو فوری طور پر اس کو ٹوکتے تھے مثال کے طور پر حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی مشہور حدیث ہے ایک شخص کو نماز پڑھتے ہی بھی دیکھا نفل نماز پڑھا تھا لیکن رکوع اور سجدہ وہ مکمل نہیں کر رہا تھا سلام نماز پڑھا اور نماز پڑھنے کے بعد آ کر کے فوراً سلام کیا السلام علیکم اس موقع پر صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میاں تم اپنی نماز کی
इस्लाह कर लो, तुम अपनी नमाज की इस्लाह करो। तुम नमाज इतनी तेज़ी के साथ पढ़ते हो कि तुम्हारी नमाज दुरुस्त नहीं होती, कि न क़याम बराबर होता है, न रुकू सुजूद बराबर होता है। तुम बराए मेहरबानी अपनी नमाज की इस्लाह करो। लेकिन वो शख्स इस्लाह करने के बजाय उसको ज़रा गुस्सा आ गया और बड़े गुस्से में आके करता है कि क्या बातें करते हो, मुंज़ अरबईन सना, 40 साल हो गए हमको नमाज पढ़ते हुए, लेकिन आज तक हमें नमाज हमारे हमें किसी ने हमारी नमाज में पर टोका नहीं, आपको क्या गलती नज़र आ रही है। उन्होंने कहा मैं दुनिया ने नहीं टोका, लेकिन मैं तुमको टोक रहा हूँ। उसने ज़्यादा हुज्जतबाजी शुरू की। अल्लाह अकबर, कितना अहम फतवा सादिर किया सहाबी रसूल ने। फरमाया मियाँ देखो ज़्यादा बहस ना करो, हमने तुमको बता दिया कि नमाज में तुम्हारी गलतियाँ हैं, इतनी स्पीड से नमाज पढ़ते हो कि ये नमाज का कबूल नहीं हो सकती, क्योंकि रुकू सुजूद क़याम बराबर नहीं होता। अब तुम नहीं इस्लाह करते तो सुन लो, अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ, अगर तुम मर गए और नमाज की इस्लाह ना किया, ऐसे ही नमाज पढ़ते रहे, तो तुम्हारी मौत मिल्लत मुहम्मद पर नहीं होगी, यहूदियत या ईसाइत पर तुम्हारी मौत होगी। सोचो ज़रा सा कितना बड़ा मामला था। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है, ये बात इसलिए बता दे रहा हूँ कि हमारा और आपका भी काम है, जिम्मेदारी है कि नमाज की इस्लाह करें। कोई नमाज गलती पर गलत नमाज में गलती कर रहा है, जल्दी जल्दी पढ़ रहा, रुकू सुजूद मुकम्मल नहीं है, तो हमारी और आपकी भी जिम्मेदारी कि हम उसको टोकें, समझाएं, बताएं, माने या ना माने, लेकिन हमें हुज्जत कायम कर देना चाहिए, हमारी जिम्मेदारी है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का मशहूर वाक़या है, उनको एक मरतबा बगदाद शहर में कहीं किसी से काम था, कहीं जाना था, तो उन्होंने नमाज असर के बारे में नमाज असर के बाद का टाइम दिया था। तो अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने सोचा कि अगर मैं नमाज असर अपनी मस्जिद से पढ़ के निकलूँगा तो वहाँ जाते जाते टाइम हो जाएगा, तो ऐसा करते हैं कि चलो नमाज हम पढ़ते हैं बाज़ार की मस्जिद में, मेन बड़ी मस्जिद जो है, वहाँ नमाज असर अदा करेंगे, और नमाज असर के बाद फौरन मुलाकात के लिए हम चले जाएंगे, वक्त बच जाएगा, टाइम पर पहुँच जाएँगे। अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मैं मस्जिद में दाखिल हुआ तो बहुत सारे लोगों को देखा कि नमाज बहुत गलत पढ़ रहे हैं। उस वक्त की बात है, ज़रा सोचो, नमाज बड़ी स्पीड के साथ पढ़ रहे हैं, क़याम कुऊद रुकू और सुजूद बराबर नहीं हो रहे हैं। अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने खड़े होकर के लोगों को नसीहत किया, एक लम्हा भी बर्दाश्त नहीं किया, क्यों, हमारा भाई है, उसका नमाज गलत पढ़ रहा है, अगर हम नहीं इस्लाह करेंगे तो फरिश्ता तो नहीं आएगी इस्लाह करने के लिए, हमारी ज़िम्मेदारी है। अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर, यही दीन की खैरख्वाही है। फौरी तौर पर इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने समझाया, बताया, व दर्स दिया, तकरीर की, फिर घर पलट करके आए तो एक किताब लिखी, किताब उस्सला व मा यल्ज़मुहा, पूरी किताब ही लिख डाली इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने, पूरा रिसाला इस मसले पर, और नाम रखा किताब उस्सला व मा यल्ज़मुहा, नमाज की किताब और जो नमाज के लिए जो लाजमी जिनका एहतमाम करना ज़रूरी है। अल्लाह अकबर, हैरत होती है। उस किताब के अंदर एक फिर हदीस नकल करते हैं अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, और इसी मफहूम की हदीस तकरीबन इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने मौकूफ़न अल अदबुल मुफरद में भी नकल किया है कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया कि यजीउ रजुलु मुअल्लिकन बिजारिही यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन एक इंसान अपने पड़ोसी को घसीटता हुआ रब्बुल आलमीन के सामने ला करके खड़ा करेगा और कहेगा या रब्बी सल हाज़ा खाननी, अल्लाह ये मेरा पड़ोसी है, इससे पूछे, इसने मेरी बड़ी खयानत किया है, बड़ी ज़्यादती की, बड़ी खयानत इसने किया है हमारी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उस बंदे को बुलाएंगे और कहेंगे मेरे बंदे, ये तुम्हारा पड़ोसी है, तुमने इसके साथ खयानत की है, उसके पांव तले ज़मीन निकल गई। कहता है या रब्बी मा खुंतु फी अहलिन वला माल, अल्लाह ताला ये मेरा पड़ोसी झूठा इल्ज़ाम हम पर लगा रहा है, अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ
मा खुंतु फी अहलिन वला मालिन, ना मैंने इसके माल में खयानत की है ना इसकी अहल वयाल में। यानी अहल वयाल में खयानत का मतलब गलत निगाह उठाना, मैं तो इसके घर में कभी झांका तक नहीं, इसकी बेटी, इसकी बहन, इसके बहू, इसकी बीवी पर हमने कौन सी खयानत की, इल्ज़ाम लगा रहा है हम पर। रब्बुल नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह ताला उस फरिश्ते बंदे से कहते हैं, ये तो कह रहा है कि मैंने कोई खयानत नहीं की है, तो वो कहता अल्लाह ताला नहीं, सदा का सही कह रहा है, लेकिन इसने खयानत की है, हमारी पीछा नहीं छोड़ता, खयानत की है। या रब्बी मा खुंतु फी अहलिन वला माल, अल्लाह ये झूठा इल्ज़ाम लगा रहा है, मैंने इसके माल और औलाद में खयानत नहीं किया। वो बंदा कहता है या रब्बी सदा का, रब्बुल आलमीन बिल्कुल सही कह रहा है, ये पड़ोसी हमारा ये न तो मेरे माल में खयानत की है और न मेरी अहल अयाल में कोई खयानत नहीं, बड़ा अमानतदार रहा लेकिन खयानत किया है। खयानत क्या ही की है, वला किन्नहू रानी अला मासियति वलम यनहनी, हमको गलत काम करते हुए देखता था लेकिन इसने रोका नहीं था, ये खयानत है। उस हदीस उस किताब के अंदर अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह हदीस नकल करते हैं, यानी इशारा इस बात की तरफ है कि अगर आपका पड़ोसी है, आपके साथ मस्जिद में आने जाना वाला है, आपके ऑफिस में है, आपकी पहचान का है और नमाज गलत कर रहा है, अगर हमने ना टोका, उसकी नसीहत ना की, तो इस हदीस की रोशनी में अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ये बताना चाहते हैं कि हमने उसकी क्या किया, खयानत किया। अल्लाह ताला इस कोताही से हम सारे साथियों को बचाए। और नमाज के मामले में ख़ास तौर से हमें पांच चीज़ों का दोस्तों ख्याल रखना चाहिए, वही पांच चीज़ें हमारी नमाज में होंगी तभी हमारी नमाज इंदल्लाह मकबूल होगी और हमारे लिए बाईस रहमत होगी। और अगर हमने उन पांच बातों का ख्याल ना किया तो हमारी नमाज हमारे लिए बाईस रहमत नहीं बल्कि हमारे लिए बाईस मुसीबत हो जाती है। हदीस के अंदर आता है नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, इमाम मुंजिरी रहमतुल्लाह अलैह तरगीब व तरहीब में मुख्तलिफ रवायतें नकल करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, एक इंसान नमाज पढ़ता है लेकिन नमाज में अगर लापरवाही करता है, नमाज का ख्याल नहीं रखता, नमाज दुरुस्त नहीं होती, तो बंदा जब सलाम फेरता है, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, तो उसकी नमाज ऊपर की तरफ जाती है, बद्दुआ देती है, ज़य्यअकल्लाहु कमा ज़य्यअतनी, बदबख्त अल्लाह तुझे वैसे ही बर्बाद करे जैसे तूने मुझे बर्बाद किया है। इसके बरखिलाफ आदमी नमाज अच्छी पढ़ता है, दुरुस्त पढ़ता है, सुन्नत के मुताबिक पढ़ता है, इत्मीनान के साथ पढ़ता है, नमाज अच्छी है, तो सलाम फेरता है तो नमाज ऊपर की तरफ जाती है और नमाज दुआ देती हुई जाती है, हाफिज़ाकल्लाहु कमा हाफिज़तनी, अल्लाह इस बंदे ने जैसे मेरी हिफाजत की अल्लाह वैसे आप इसकी हिफाजत करें। ये बड़ी खुशनसीबी है कि इंसान की नमाज और इबादत दुरुस्त हो। और नबी अलैहिस्सलाम यही दुआ सिखलाया करते थे, खूब कसरत से दुआ पढ़ो, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला दिक्रिका व शुक्री का, आगे वहसनी इबादती का, वहसनी इबादती का, देखा आपने अल्लाह रसूल फरमाए बहुत बड़ी दुआ है, इसका बड़ा अहतमाम करो, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला दिक्री का, अल्लाह आप मेरी मदद करें कि हम आपका जिक्र करें, वह शुक्री का, अल्लाह मेरी मदद करे ताकि हम आपकी शुक्रगुजारी करें, वहसनी इबादती का, और अल्लाह हमारी मदद करे ताकि हम आपकी अच्छी से अच्छी इबादत कर सकें। मेरे भाई हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो पांच वक्त की नमाज़ें हैं, अल्लाह ताला ने पांच वक्त की नमाज़ें उम्मत पर रोज़ाना 24 घंटे में फ़र्ज़ करार दिया है। अब ये पांचों नमाज़ें जो हैं इन्हें अदा करनी चाहिए, और इनकी ये पांचों नमाज़ें हमारी कब हमारे लिए बाइस रहमत बाइस मग़फ़रत और दुखूल जन्नत का सबब बनेगी। ये पांच बातें उनको याद रखना। नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, मन अहसना उदूहुन्ना व सल्लाहुन्ना लिवक्तिहिन्ना व अतम्मा रुकूअहुन्ना व सुजूदहुन्ना व खुशूअहुन्ना, फिर जिस शख्स ने पांच बातों का ख्याल किया, नंबर एक मन अतम्मा अहसना उदूहुन्ना, जो इंसान वदू करता है नमाज के लिए तो
तो खूब अच्छी तरह से वजू करता है, वजू करता है खूब अच्छी तरह से, है अच्छी तरह से वजू का मतलब हर इखलास के साथ, तवज्जो के साथ, दिल लगा कर के सवाब की नियत से फरीज़े नमाज अदा करने के इरादे से वजू करता है, तीन तीन मरतबा धुलता है, अपने हाथों से मलता है ताकि कोई जगह खुश्क बाकी न रह जाए। यह है मन अहसना वुदू व हुन्ना, और यही वो बेहतरीन अमल है जिसके मुतालिक नबी रहे सलाम सामने साथ नमाया अला अदुल्लुकुम अला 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 अदुल्लुकुम या अला अला उखबिरुकुम अला मा यमहुल्लाहु बिहिल खताया व यरफ़ु बिहिद दरजात قالوا بلى يا رسول الله فقال اصباغ الوضوء على المكاره وانتظار الصلاه بعد الصلاه وكثره الخطا الى المساجد او كما قال عليه الصلاه والسلام। देखिए कितनी प्यारी बात अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया, आपने इरशाद फरमाया लोगों अला अदुल्लुकुम अला मा यमहु अल्लाहु बिल खताया व यरफउ बिहि दरजात। ए लोगों क्या मैं तुम्हें बताऊं वो बातें जिसकी जिन बातों की वजह से अल्लाह तुम्हारे गुनाहों पर पर्दा डाल देते हैं, तुम्हारे गुनाहों की बख्शिश कर देते हैं, वयरफ़ो बिहि दरजात और तुम्हारे दरजात को अल्लाह ताला बहुत ही ज़्यादा बुलंद कर देते हैं। बहुत बड़ी चीज़ थी गुनाहों की मगफरत और दर्जात की बुलंदी, इसलिए सहाबा ने खुश होकर के कहा भला या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह ज़रूर बताएं वो अमल जिससे हमारे दर्जात बुलंद हो और जिससे हमारे गुनाहों की मगफरत हो जाए। आने पर मैं तीन अमल है, अल्लाहु अकबर, इसबाग़ुल वुदू अलल मकारिह, तकलीफ़ और मशक्क़त के बावजूद वजू को खूब मुकम्मल करना। मुकम्मल करने का मतलब मकारे, कभी आप देखते हैं सर्दी का मौसम है पानी भी ठंडा हो, फिर ज़रा देखें एक मरतबा पानी ले लेने के बाद दूसरी मरतबा पानी लेने के लिए सोचना पड़ता है, और उसमें भी कितनी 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 तकलीफ़ है वजू करने में। और उसमें भी कभी ऐसा होता है अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग तो शहरों में रहते हैं, देहात के लोग या जो काम करने वाले हैं सर्दी में उनके उंगलियाँ उनके हाथ पैर बहुत सारे फट जाते हैं, बस औकात खून बहने लगता है। और ये भी याद रखें ज़ख़म पर नमक डालना या ठंडा पानी ज़ख़म पर पड़ जाना, जिसको तजर्बा होगा वो जानता है कितनी तकलीफ़ होती है। हैं ये है तकलीफ़ के बावजूद, सर्दी है तकलीफ़ है लेकिन वजू खूब इत्मीनान के साथ मुकम्मल किया जाए। इसी तरह से कभी पानी बहुत गर्म होता है गर्मी के मौसम में, फिर ज़रा देखें एक मरतबा एक चुल्लू पानी ले लेने के बाद दोबारा हिम्मत नहीं पड़ती, ऐसा नहीं कि इधर उधर, वो खूब इत्मीनान, तकलीफ़ तो हो रही लेकिन खूब इत्मीनान के साथ वजू करता है। और एक शक्ल और है, कभी इस ज़माने में कितने लोग ऐसे हैं जिनके घुटनों में दर्द है, वजू करना कितना मुश्किल होता है, मुश्किल तो है। कुछ लोग ऐसे हैं कमर में तकलीफ़ है, वजू करना बहुत मुश्किल है लेकिन तकलीफ़ के बावजूद वजू को वो मुकम्मल करते हैं, सुन्नत कोई नहीं छोड़ते, वजू का कोई वजू की कोई चीज़ नहीं छोड़ते, खूब मुकम्मल वजू करते हैं। इसको कहा जाता है इसबागुल वजू, मुकम्मल वजू करना। नंबर दो आपने साथ फरमाया व कसरतुल खुता इलल मसाजिद, दूसरा वो अमल जिससे गुनाहों की मगफरत होती है और जन्नत के दर्जात बुलंद होते हैं, कसरतुल खुता इलल मसाजिद, वो कसरत से मस्जिद की तरफ आना जाना होता है, कसरत से मस्जिद की तरफ आना जाना, ये कसरतुल खुता ये भी बहुत बड़ा बड़ी चीज़ है। नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं और कुरान पाक सूरह यासीन के अंदर भी अल्लाह ने इसका तज़किरा किया है, नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं एक खबरदार मस्जिद में आओ तो भागते हुए नहीं आओ, इत्मीनान के साथ आओ। देखो वजू करके तुम मस्जिद की तरफ निकलते हो तो एक कदम पर अल्लाह एक नेकी देता है, एक दर्जा बुलंद करता है और जन्नत में एक दर्जा एक नेक एक गुनाह माफ़ करता है, एक नेकी लिखता है एक गुनाह माफ़ करता है और जन्नत में एक दर्जा बुलंद होता है। इसीलिए मदीने तैयबा में कुछ लोग दूर मस्जिद नबवी से दूर थे
नमाज पढ़ने के लिए आने में तकलीफ़ होती थी, तो उन लोगों ने सोचा, सुना कि मस्जिद नबवी के करीब कहीं ज़मीन बिक रही है, तो उन लोग सारे मोहल्ले के लोग दौड़ पड़े कि ऐसा करो, हम लोग दूर रहते हैं, अपने मकानों को बेच करके वहाँ मस्जिद करीब ज़मीन बिक रही, वहाँ चलो मस्जिद ज़मीन खरीद लेते हैं ताकि खूब मस्जिद में आएँ। नबी अलैहिस्सलाम को पता चला, आपने उनको मना कर दिया, फरमाया खबरदार, दियारकुम तुक तब आथारकुम, खबरदार मस्जिद से दूर रहते हो इसलिए ज़मीन को बेचो नहीं, अपने घरों को बाकी रखो, याद रखो, तुक तब दियारकुम तुक तब आथारकुम, तुम याद जाए नहीं, खबरदार अपने घरों को नहीं बेचना, अपने घर को बाकी रखो। रही बात दूर पड़ती हैं, तो जितने ज़्यादा दूर से आते हो और जितने कदम मस्जिद तक आने में ज़्यादा होते हैं, अल्लाह ताला उतने ही तुम्हारी नेकियाँ बुलंद ज़्यादा लिखता है और तुम्हारे दर्जात को बुलंद करता है। ये कसरतुल खुता बड़ी चीज़ है। नंबर 3, व इंतज़ारुस्सलात बादस्सला, एक नमाज पढ़ लेने के बाद दूसरी नमाज का इंतज़ार करना, ये 3 नेकियाँ हैं। आपने फरमाया ये तीनों नेकियाँ ऐसे हैं, इनसे अल्लाह गुनाहों की मगफरत भी करता है और दर्जात भी बुलंद करता है। फिर आपने फरमाया फ़ज़ालिकुमुर्रबात, ये रबात है अल्लाह, अगर जो इंसान ये 3 नेकियाँ करता है, फरमाया ये रबात है। रबात किसको कहते हैं? अल्लाह अकबर, रबात समझो, रबात कहते हैं कुफार से जिहाद हो रहा हो और वहाँ आप बैठ करके रात में सोने के बजाय जो इंतज़ार करते हैं सरहद पर रात भर जग करके ताकि दुश्मन ना आ सके, इसको क्या कहा जाता है? रबात। आज फरमाया ये तीनों नेकियाँ तुम्हारी जो हैं ये रबात का मकाम रखती हैं। तो मेरे भाइयों, इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया पहली चीज़ क्या है? अहसना वदू, अच्छा हो, और अगर वदू मुकम्मल ना हो, हमारा वजू में लापरवाही हुई, तो इतने ही शदीद वईद का भी ज़रिया होता है। नबी अलैहिस्सलाम ने देखा कुछ लोग वजू कर रहे हैं, वजू किया और नमाज़ पढ़ने के लिए खड़े हुए, तो नबी अलैहिस्सलाम ने देखा कि नमाज़ पढ़ने के लिए तैयार हैं, वजू किया है, लेकिन उनके टखने एड़ियाँ जो हैं, एड़ियाँ खुश्क रह गई हैं, वजू जल्दी जल्दी किए जिसके बिना पर उनकी एड़ियाँ खुश्क रह गई, वहाँ पानी नहीं पहुँचा। नबी रहम दूर से देखे, बड़े बुलंद आवाज़ से फरमाया वैलुल्लिल आकाब मिनन्नार, इन एड़ियों को जहन्नम में जलाया जाएगा जो वजू में खुश्क रह गई हैं। ज़रा सोचो, हदीस के अंदर आता है नबी रहम मस्जिद में दाखिल हुई, देखा एक साहब नमाज पढ़ रहे हैं, और नमाज जब पढ़ के फारिग हुए तो आपने देखा कि वजू किया, नमाज पढ़ रहे थे, उनका ये हिस्सा खुश्क रहेगा, तब पानी नहीं। नबी अपना वजू में जल्दी वादी की, अल्लाह के रसूल ने फरमाया जाओ वजू भी लौटाओ और अपनी नमाज भी लौटाओ। अल्लाह अकबर, जिसका वजू मुकम्मल नहीं उसकी नमाज दुरुस्त नहीं। तो इसीलिए 5 शर्तें जो हैं उनमें सबसे पहली शर्त या पहली चीज़ जिसका अहतमाम रखना चाहिए वो क्या है? मन अहसना वुदूहुन्ना, वजू खूब अच्छी तरह से इत्मीनान के साथ सुकून के साथ होना चाहिए। दूसरी चीज जिसकी बड़ी अहम ज़रूरत है मेरे भाइयों, नबी अलैहिस्सलाम ने साथ फरमाया वसल्लाहुन्ना लिवक्तिहिन्ना, उन 5 नमाज़ों को पढ़ते हैं तो वक्त में पढ़ते हैं, वक्त से बेवक्त नहीं होने देते। आज बड़ी लापरवाही होती है, देखो भाइयों, अल्लाह ताला ने नमाज पढ़ी है तो नमाज को नमाज के वक्त के साथ, अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुन निसा की आयत, इन्नस्सलात कानत अलल मुमिनीना किताबम मौकूता, ऐ लोगों, अल्लाह ने मोमिनों पर नमाज पढ़ी है तो वक्त के साथ अल्लाह ताला ने फर्ज करार दिया है। जैसे नमाज पढ़ना फर्ज है, वैसे नमाज को नमाज के वक्त में पढ़ना फर्ज है। अल्लाह अकबर, कितनी अजीब सी बात है मेरे भाइयों, नमाज के मामले में, वक्त के मामले में बड़ी कोताही हुआ करती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह अकबर, कबाइर गुनाहों में से एक गुनाह ये भी, एक इंसान नमाज पढ़े और वक्त निकल रहा हो,
कितना बदतरीन अमल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक इंसान बैठा है, एक इंसान बैठा है अपने कारोबार में है, अपनी दुकान पर है, अपने दोस्त अहबाब के साथ बातें कर रहा है, और आज लोग खेलते रहते हैं, वो भी क्रिकेट खेल हो फिर और क्या पूछना है। आज जरा सोचो, खेलते रहते हैं और नमाज का वक्त बिल्कुल ख़त्म होने को, जब नमाज वक्त बिल्कुल ख़त्म होने वाला रहता है तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया वो दौड़ा दौड़ा गया, इधर उधर वजू किया और आकर के नमाज पढ़ना खूब तेजी के साथ। आने फरमाए लोगो, फतिल का सलातुल मुनाफिक, ये मुनाफिकों की नमाज है, ये मुनाफिकों की नमाज है। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला सूरत मरियम के अंदर तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के वाकयात बयान करने के बाद फरमाया फखलफ मिन बादहिम खल्फुन अदाउस्सलाता वत्तबाउश्शहवाति फसौफ यलकौना गैया। अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाते हैं ये अंबिया की नस्ल थी, बड़े नेक लोगों की औलाद थी, बड़े अच्छे लोगों के बच्चा की ये नस्ल थी, लेकिन इन्होंने अदा उस्सला नमाज को ज़ाय कर दिया, नमाज को वक्त पर ना पढ़ा, वक्त बे वक्त कर पढ़ना शुरू कर दिया, नमाज पढ़ा लेकिन नमाज को ज़ाय किया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं इन्होंने नमाज को किया, व तब उशावत और नफ्स की पैरवी करने लगे ख्वाहिशात की, फसहु फयलकौना गैया, बड़े ऊंची जात हस्तियों की औलाद थी लेकिन नमाज जाए करने और नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी करने के जुर्म में फसहु फयलकौना गैया, अन करीब इनको जहन्नम के निचले गड्ढे में डाल दिया जाएगा। नमाज में कोई कोताही न हो मेरे भाइयों, और उन लोगों का क्या हशर होगा जो नमाज के वक्त सोए रह जाते हैं, खुसूसन असर और फजर की नमाज के वक्त सो करके उठते हैं तब नमाज पढ़ते हैं। सही बुखारी और मुस्लिम उस हदीस पर ज़रा गौर करो दोस्तों कि जिसमें आया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मुझे ऐसे इलाके में ले जाया गया जहाँ जाने के बाद मैंने देखा कि एक आदमी इस तरह से सर के बल चित लेटा हुआ है, वाला रसी रजुल कायम बिसखरतिन, और उस सोन लेटने वाले आदमी के सर पर एक शख्स सर पर एक शख्स बड़ी पत्थर की चट्टान लेकर के खड़ा हुआ है, और जितनी ताकत हो सकती है उतनी ताकत से वो शख्स लेटने वाले के सर पर मारता है, न हाथ को तोड़ा, न पैर को तोड़ा, न पेट और सीने पर मारा, सिर्फ सर पर मारा। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते जैसे उसने खींच करके पत्थर की चट्टान जितनी ताकत हो सकती थी मारा, हमने देखा कि उसका सर जो है कीमे की तरह बिखर गया, कोई सर का वजूद ही नहीं, कीमे रेदे रेदे बन करके बिखर गया और पत्थर जो है सरक करके दूर गया। मारने वाला दौड़ा, दोबारा पत्थर की चट्टान उठाया और चट्टान लेकर के आया फिर अब पुरानी पहले जगह पर जहां आदमी सोया हुआ था। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं जब वो आदमी पलट करके आया तो मैंने देखा उसके आते आते इसका सर फिर वैसे बन गया जैसे पहले था। फिर उसने जोर से मारा, बार बार उसके सर को मार तोड़ता है, कीमत बन जाता है। मैंने पूछा जिब्राइल ये क्या मामला है, इसको ये क्यों सदा दी जा रही है? जिब्राइल अमीन ने कहा इसको ये सदा क़यामत तक ऐसे ही दी जाती रहेगी, क़यामत तक इसको यही सदा दी जाती रहेगी, क़यामत के बाद फिर जहन्नम। मैंने कहा इसका जुर्म क्या था? फरमाया ये आपके वो उम्मती हैं जो नमाज के वक्त सर पद के नीचे तकिया रखे सोए रह जाते थे, नमाज छोड़ देते थे। मेरे भाई क्यों अपना हशर बर्बाद करते हैं? ये उस शख्स का है, बेनमाजी नहीं नमाजी है, लेकिन वक्त की वजह सो के उठेंगे तो पूरी नमाज पढ़ लेंगे। और कुछ लोगों ने दस्तूर क्या बनाया है, हमेशा फजर की नमाज किसके वक्त, कब, जोहर के वक्त, जोहर के वक्त पढ़ेंगे। कितना बड़ा जुर्म है। कौन इंसान ये चाहता है कि हाँ उसका सर इस तरह से तोड़ा जाए और क्यामत तक ही फिर उसके बाद सजा दी जाएगी क्यामत के दिन? ये उस इंसान की सदा है
जो नमाज के वक्त सोया रह जाता है, नमाज के लिए नींद के लिए नमाज को छोड़ देता है। मेरे भाई नमाज की पाबंदी करो। इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीन किताबं मौकूता। नबी अलैहिस्सलाम बहुत सारे लोग हैं, खाना खाए, स्कूल से आए, ड्यूटी से आए और आने के बाद असर का वक्त हो रहा है लेकिन लेट करके सो गए, फिर अलार्म लगाएंगे बड़े असर से, मगरिब से थोड़ा पहले उठ जाएंगे, अल्लाह अकबर, या सोए रह गए। मालूम है आपका कितना नुकसान हुआ। सही बुखारी की रवायत, नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, मन फातत सलातुल असरी फकअन्नमा उतिर अहलुहु व मालुहु औ कमा काल अलैहिस्सलाम। ऐ लोगो, जिस शख्स की एक दिन की नमाज असर छूट गई, सिर्फ एक दिन की, रोजाना की नहीं, मन फातत सलातुल असर, बुखारी की रवायत, मन फातत सलातुल असर, जिसकी एक दिन की नमाज असर छूट गई उसका इतना नुकसान हुआ, फकअन्नमा उतिर अहलुहु व मालुहु, इतना नुकसान हुआ, अल्लाह के फरमाए समझो घर में बीवी बेटे बेटियां अहल वयाल सब थे, सारा माल खजाना, जिंदगी भर का कमाया हुआ माल सब कुछ रखा हुआ, आग लगी और सब जल गई, ना कोई औलाद बची और ना कोई माल बचा। आने फरमाया जिस शख्स को, सोचे वो शख्स कि जिसके बीवी सारे बच्चे एक भी नहीं बचा, आग लगी जल के राख हो गए घर में, पूरा असासा खत्म हो गया, माल भी गया और औलाद अहलोयाल भी गई। आरफ जितना बड़ा इसका नुकसान हो रहा इससे भी ज्यादा नुकसान उस शख्स का हुआ लेकिन एहसास नहीं, जिसने एक दिन की नमाज असर छोड़ दिया। इतना नुकसान कौन बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। मेरे भाई अपने टाइम को ऐसे सेट करो कि नमाज में कोई कोताही ना हो, हर नमाज को उसके वक्त पर पढ़ो, टाइम का ख्याल रखो, वक्त से बेवक्त नहीं होनी चाहिए। नंबर तीन, व अतम रुकू व हुन्ना, नमाज पढ़ता है तो रुकू पूरा करता है। तीसरी चीज क्या है, रुकू मुकम्मल, इत्मीनान के साथ अल्लाह अकबर कहता हुआ रुकू में गया, और रुकू में गया बिल्कुल पीठ सीधी हो गई, फिर सीधी हो जाने के बाद इत्मीनान हुआ तब कम से कम तीन मरतबा कहता है सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, इत्मीनान के सुबहान रब्बियल अज़ीम। नबी अलैहिस्सलाम तो कई कई मरतबा कह डालते, दस दस मरतबा कह डालते थे, कम से कम तीन मरतबा है। और कब कहें, पहले आदमी रुकू में जाए तो अपनी पीठ को खूब इत्मीनान के साथ सीधी करके जब फारिग हो जाए फिर उसके बाद ये दुआ पढ़नी शुरू करें। और कुछ लोग रास्ते ही से पढ़ना शुरू कर देते हैं, रास्ते ही से, इतना टाइम का फुल बिजी है बहुत ज्यादा ना, रास्ते ही से पढ़ना, थोड़ा सोचो, अल्लाह अकबर कहते ही भी गए वहां पढ़ने का कोई चांस नहीं, फिर अभी आप अपनी पीठ सीधी करें फिर उसके बाद आप कहना शुरू करें इत्मीनान के साथ, कम से कम तीन मरतबा, फिर समी अल्लाह लिमन हमीदहु, अल्लाह अकबर, समी अल्लाह, असल क्या समी अल्लाह लिमन हमीदा पढ़ते हैं लेकिन असल के समी अल्लाह लिमन हमीदहु, अल्लाह ने कबूल कर लिया उस बंदे की जिसने उसकी हमद किया, और उसी पर रब्बना लकल हम्दु हम्दन कसीरन तैयबन मुबारकन, फिर पढ़ ले तो नूरुन अला नूर, क्या पूछना। नबी अलैहिस्सलाम खड़े समय अल्लाह लिमन हमिदा, फिर आप पढ़ती जा रही हैं दुआएं अल्लाह ताला की, हम्दु सना ये खैर बरकत की चीज है। फिर आप रुकू किए इसी तरह से, फिर इत्मीनान के साथ खड़े हो जाएं और समी अल्लाहु लिमन हमदा, खूब इत्मीनान के साथ खड़े हो गए, अब आप पढ़ें रब्बना लकल हम्दु हम्दन कसीरन तैयबन, ठीक है ना, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह,
फिर उसके बाद अल्लाह हुक्र कहती हुई कहां जाएं आप, सजदे में। कहां जाएं, सजदे में। सजदे में भी जाएं तो खूब इत्मीनान के साथ। अगर रुकू सजदे में थोड़ी सी कोताही रह गई, फिर सही है इनकी रवायत सहा सित्ता की, अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे हुए थे, एक शख्स आया और नबी अलैहिस्सलाम की मुलाकात के लिए बेकरार बेचैन है, आया और तहियतुल मस्जिद पढ़ी और जल्दी जल्दी पढ़ी, जल्दी जल्दी पढ़ी। आपने उसकी नमाज देखी और वो बेचारा जल्दी जल्दी नमाज पढ़ रहा है, वो इसे सीखा ही था, और सलाम फिरने के बाद फौरन आपकी मुलाकात के लिए बेकरार था, बाहर से आया हुआ था, अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह, आने पर वालेकुम अस्सलाम, इरजी फसल्ले फइन्नक लम तुसल्ले, वापस जाओ तुम नमाज पढ़ो, तुमने अभी नमाज नहीं पढ़ी। फर्ज नमाज नहीं थी दोस्तों, नफिल नमाज थी। हमारे बरसगीर का मामला क्या है, तरावी उसी वक्त तरावी होती है जितने स्पीड से इमाम साहब पढ़ा सकते हैं, वो कमाल है, बाजी लग जाती है तरावी में, है ना। और माशाल्लाह देखते होंगे कहीं क्या, एक यौमी ख़त्म, दो यौमी, सह यौमी, अल्लाह आखिर जो होती है साल, यानी रात भर में कुरान, एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में। और अब सरा सोचो क्या पढ़ता है वो बेचारा, यानी तरावी का मतलब ही लोग समझते हैं स्पीड से पढ़ना, नफिल नमाज पढ़ रहा था। आने फिर मैं इर्जे फसल्ले फइन्ना कलम तुसल्ले, वापस जाओ नमाज को लौटाओ, अभी तुम्हारी नमाज, तुमने नमाज नहीं, इनकार ही कर दिया, नमाज ही नहीं पढ़ी तूने, अभी गया बेचारा, लेकिन जल्दी जल्दी पढ़ने की आदत थी, फिर पढ़ा, स्पीड में कोई फर्क नहीं आया, वही स्पीड पुरानी, जल्दी जल्दी मारा, दो सजदे वजदे किया, अस्सलाम वालेकुम या रसूलल्लाह, पहुंचा सलाम किया, आपने फरमाया वालेकुम सलाम, इरजे फसल्ले फइन्नक लम तुसल्ले, वापस जाओ नमाज लौटाओ, अभी तुमने नमाज नहीं पढ़ी। नमाज तो पढ़ा था लेकिन नमाज, अब फरमाया नमाज पढ़ी ही नहीं, क्यों, ऐसी नमाज होती ही नहीं। फिर भी गया बेचारा, तीसरी मरतबा पढ़ा, सोचा अब तो तीसरी हो गई होगी, लेकिन स्पीड में कोई फर्क ना आया, वही जल्दी जल्दी, फिर पलट करके आया, अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह, आने फरमाया वालेकुम सलाम, इरजी फसल्ले फइन्नक लम तुसल्ले, मियाँ जाओ वापस नमाज लौटाओ, नमाज तुमने नहीं पढ़ी। तीन मरतबा हो गया, अब उसने कहा या रसूल अल्लाह इससे अच्छी नमाज तो मैं पढ़ना नहीं जा, अल्लाह में नहीं, अब आप बताएं कि मैं नमाज कैसे पढ़ूं, सिखलाइए आप। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने इत्मीनान के साथ नमाज पढ़ के सुनाई दिखाई और फरमाया देखो इदा कुमता फअस्बिगिल वजू, पहले वजू मुकम्मल करो, फिर खड़े हो जाओ, सूरतुल फातिहा पढ़ो, सुम्मा कर अमातयस्सर मअका मिनल कुरान, फिर कुरान जो याद है वो तुम पढ़ो, फिर इत्मीनान के साथ रुकू में जाओ, रुकू में जाने के बाद उस वक्त तक सर नहीं उठाना जब तक कि खूब इत्मीनान के साथ रुकू ना हो जाए और सारे जोड़ अपनी अपनी जगह पर वापस न लौट जाए, फिर उसके बाद खड़े होना, फिर पूरे इत्मीनान के साथ नमाज। इसको कहा जाता है तादील अरकान, क्या कहते हैं तादील अरकान, ये फराइज में से है, बगैर इसके नमाज नहीं होती। तीन मरतबा आपने उठाया, और मेरे भाई कहाँ तक बताएं, जरा सोचो, तबरानी वगैरह की रवायत, सहाबे कराम के एक जमात है, शुरहबील बिन हसना, अम्र बिन आस और बहुत सारे सहाबा कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम ने एक शख्स को देखा, ला युतिम रुकूहु व यनकुरु फी सुजूदिही, रुकू तो मुकम्मल नहीं करता, सजदे में भी ऐसे ही ठोंगे मारता है, खटाखट कौवे की तरह। कौवा देखो अल्लाह के सामने ऐसे नमाज ना पढ़ो, कौवा जब पानी पीता है कहीं तो मुंह लगाता नहीं बल्कि बड़ी तेजी के साथ मारा चोंच और फिर निकाल लेता है, तो कौवे के ठोंगे कहते हैं।
वायन कोरोफी सुजूद ही, न उसने रोकू मुकम्मल किया और सजदे में भी ठोंगे मार रहा है। नबी अलैहिस्सलाम ने देख लिया। अब जरा गौर से सुने, आरे फरमाया अल्लाह के बंदे सुन लो, नमाज की दुरुस्त करो, अपनी अपना रुकू सजदा मुकम्मल करो। अल्लाह की कसम खा के कहता हूं लोगों सुन, लो मात हादा अला हालत ही हादी मात अला गैर मिल्लत मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लोगों ये तुम्हारा मुसलमान भाई जो नमाज जल्दी जल्दी पढ़ा, रुकू सजदा मुकम्मल नहीं है, अल्लाह की कसम अगर इसने अपनी नमाज की सलाह ना किया, जिंदगी भर ऐसे पढ़ता रहा तो इसकी मौत मिल्लत मुहम्मद पर नहीं होगी, किसी और दीन पर होगी इसकी मौत। कितनी बदतरीन चीज है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस, एक आदमी 60 साल तक नमाज पढ़ता है, एक दो साल नहीं 60 साल तक नमाज पढ़ा, लेकिन ए मा तुकुब्बिला लहू सलातुन, एक नमाज भी अल्लाह ने उसकी कबूल नहीं की। 60 साल नमाजी अल्लाह रसूल फरमाया कबूल नहीं किया। साहब ने कहा क्यों या रसूलल्लाह? आने फरमाया लअल्लहु युतिम रुकू वला युतिम सुजूद, रुकू मुकम्मल करता है तो सजदा मुकम्मल नहीं करता, और सजदा मुकम्मल करता है तो रुकू मुकम्मल नहीं करता। यही वो नमाजी है, फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लदीनहुम अन सलातिहिम साहून, यही वो लोग हैं कि नमाज पढ़ते हैं तो नमाज में बड़ी लापरवाही करते हैं। वैदा कामू इलस्सलात कामू कुसाला, जब नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते तो बिल्कुल कसलान खड़े होते, मालूम पड़ता है कोई बहुत बड़ी मुसीबत में इनको आगे खड़ा कर दिया गया है, कोई दिलचस्पी नहीं है, कोई अच्छे अंदाज से नहीं खड़े हैं, नमाज दिल लगा करके पढ़नी है। मेरे भाइयों चौथी चीज, नबी अलैहिस्सलाम ने साथ फरमाया चौथा अमल अल्लाह अकबर, या चौथी शर्त वह सुजूद हो, अपने सजदे को खूब अच्छी तरह से करता है। मेरे भाई ये सजदा अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है जो आपको सर झुकाने का। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते इन अकरमा मा यकूनुल अब्द मिन रब्बिही फिस सुजूद, औ कमा काल अलैहिस्सलाम, इंसान अपने रब से सबसे ज्यादा करीब जो होता है कब? जब अपनी पेशानी जमीन पर टेक देता है सजदे की हालत। और सजदा भी कैसे, कुछ लोग इसको टेक दिए हैं तो बिल्कुल पीछे 3 किलोमीटर तक नजर आ रहा है, टांगों के बीच से नजर आता रहेगा इसको टेक रहा है। नहीं मेरे भाई, उस वक्त तक सजदा नहीं होगा जब तक 7 आज़ा पर, इस्लामी सजदा कितने पर होता है, अगर इस्लामी तो होता है, निज़ामुद्दीन औलिया पे पता चला गया घूमते हुए देख क्या होता है। तो एक साहब आए, माँ बाप मियाँ बीवी आए और बच्चे को निज़ामुद्दीन औलिया की कब्र पर लिटा दिया, बच्चा पलट जाता है, तो मैंने देखा बाप जे तो बच्चे की टांग ऐसे उठा लिया, औधा लिटा दिया टांग ऐसे उठा, जालिम बाप उठ कहते देखता उठता है, अब बच्चा उठना चाहता चिल्लाता है क्यों? मैंने कहा क्या हुआ? कहा मैंने नजर मारी थी कि पैदा होगा तो दरगाह निजामुद्दीन औलिया के दरगाह का सजदा करवाऊंगा, तो मैंने कहा क्या हुआ? कहा ये सजदा नहीं करा, टांगे उठा लिए तब तो सर नीचे रहेगा ही जालिम का। अल्लाहु अकबर, ये है मेरे भाई इस्लामी सजदा, तो टांगे ऊपर है जब भी, गैर इस्लामी टांगे ऊपर जब भी हो रही है। इस्लामी सजदा शरई सजदा क्या है? उमिर तो अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमिर तो अन असजुद अला सबत आदमीन, अल्लाह ने हमको हुक्म दिया है कि हम सजदा करें तो 7 आज़ा पर, कितने पर? अब अगर किसी ने 6 आज़ा पर सजदा किया तो नमाज भी बातिल, सजदा भी बेकार गया, सजदा हुआ ही नहीं। उमिर तो अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए हमको हुक्म दिया गया, तो आपको हुक्म देने वाला कौन है भाई? अल्लाह। उमिर तो
हमें हुक्म दिया गया है कि अन असजुदरा सबाते आदमी, सात आदा पर हम सजदा करें। अब सात कौन है गौर से देखिएगा, एक कितने हो गए, पेशानी और नाक, ये दोनों एक। अगर किसी ने सिर्फ पेशानी टेका और नाक ना टेकी तो सजदा नहीं हुआ, या किसी ने नाक टेक दिया पेशानी ना टेकी तो सजदा नहीं हुआ, ये एक हो गए। अब ला जो कल्ले फुल्ला हो नफसन इल्ला उसहा, तो मजबूरी तरह चीज है। एक सहाबी की आंख में तकलीफ थी, नबी अलैहिस्सलाम गुजरे तो देखा कि वो नमाज पढ़ रहे हैं और तकिया ऐसे रखा है, जब सजदे की बारी आते तकिया उठा करके ऐसे कर लेते हैं, बजाय इसके कि वो झुकें तकिया को उठा लेते हैं। आपने तकिया पकड़ा और खींच के फेंक दिया। क्या कर रहे हो या रसूलल्लाह, मेरी आंखों में इतनी तकलीफ है कि सजदा करता हूँ तो मालूम पड़ता है आंखें निकल जाएंगी, तो इसलिए तकिया उठा करके पेशानी पर टेक लेता हूँ ताकि आंखों में तकलीफ ना हो। आने फिर में ये सज नहीं किसी चीज़ को उठा करके टेक लो, किसी चीज़ पर जमीन पेशानी को जमीन पर टेकना ये सजदा होता है। अगर तुम्हारी आंखों में तकलीफ है तो उतना ही झुकाओ नीचे की तरफ जितने में तकलीफ ना हो, लेकिन खबरदार कोई चीज उठा करके सजदा नहीं करना। ये मसला याद रखना, बहुत सारे लोग ऐसी गलती करते हैं। हाँ इजाज़त नहीं है, अल्लाह ने तकिया उठा के फेंक दिया, नहीं होगा बेटा, नहीं होगा। टेबल भी उठा ही लिया ना तो वो भी, और कुछ लोग टेबल भी उठाते हैं टेबल पर नीचे तो तकिया भी दो रखता कि बिल्कुल नहीं बेटी। अल्लाह सिर्फ तू भी ईमान, तुम झुकाओ सर झुकाओ, लेकिन इज अल सुजूदा का अखफदा मिन रुकूएगा, रुकू के लिए भी झुकाओ अगर नहीं रुकू कर सकते, सजदे के लिए भी झुकाओ, लेकिन सजदे का जरा ज्यादा झुकाना और रुकू का थोड़ा सा कम, ताकि रुकू और सजदे में फर्क हो जाए। अल्लाहु अकबर। लेकिन अगर कोई तकलीफ नहीं तो आपने फरमाया कि सात आदा पर सजदा करने का हमें हुक्म दिया गया, फिर आपने इशारा किया पेशानी पर उंगली मुबारक रखी और नाक तक, आपने फरमाया ये एक एक हो गया ना, ये कितने हुए दो हो गए ना, दो ये एक कितने हुए तीन, दोनों घुटने और दोनों पैर कदम साथ हो गए ना। अब कोई सजदा करे और टांगे उठा रखे जैसे वो बच्चे को टांग उठा रखी थी, नहीं, ये सात आदा को जमीन पर टेकना ये असल में सजदा है। जिसने शरई सजदा किया सबसे ज्यादा बंदा अल्लाह के करीब पहुंच गया। इसीलिए नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया फक खुद दिल लगा करके दुआ करो, फक अमीनुन नहीं उस्तजा, सबसे ज्यादा कबूलियत दुआ का कौन सा वक्त है, जब तुम पेशानी टेक देते हो रब के करीब पहुंचते हो। फज तहेदू फिर दुआ, इसलिए दुआ करने में खूब कोशिश करो, अल्लाह ताला हमें ऐसा ही सजदा करने की तौफीक नसीब फरमाए। नंबर पांच और आखिरी चीज व खुशूअहुन्ना, नमाज पढ़ी खुशू के साथ, जैसे रुकू सजदा मुकम्मल ऐसे किसको मुकम्मल किया खुशू, खुशू और खुदू ये दो लफ्ज हैं, दोनों का ताल्लुक नमाज से है। खुशू और खुदू दिल में खौफ हो, दिल में खौफ हो अल्लाह की अजमत अल्लाह का जलाल किबरियाई का तसव्वुर हो, आपके आज़ा भी अपनी जगह पर हरकत ना करते हों सुकून के साथ हो, और आपका दिल अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जी हो, सिर्फ नमाज आप और आपका रब, बीच में न तिजारत हायल हो न दुनियादारी न अहलोयाल न बीवी बच्चे कुछ नहीं, खुशू खुजू तवादो इनके सारी के साथ दिल लगा करके
नमाज पढ़ना यह वातम खुशू ना खुशू के साथ, आदमी कुल्ली तौर पर मुतवज्जे हो, इधर उधर लील न जाए। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। आज ऐसा माहौल आ गया हो गया है कि बहुत ही कम लोग होते हैं जो नमाज पढ़ने लगे तो मालूम पड़ता है कि वाकई अल्लाह ताला से कुछ ले ही करके छोड़ेंगे, ये ऐसा मालूम पड़ता है बेचारे। वाकई तो माशाल्लाह किसी के कान में खुजली, किसी की आँख की खुजली, किसी के आगे खुजली, किसी के पीछे हिस्से में खुजली, खुजलाते खुजलाते सारे, और उसी में अगर एक आदमी तो टेलीफोन धरा, हाँ क्या कहते हैं ऑपरेशन क्या वाइब्रेशन पर है, तब तो और बेड़ा गर्क हो गया। ज़रा सोचो बचा खुचा खुशू सब क्या ना, ये मशीन लेकर के चली गई। قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, कामयाब हुए वो ईमान वाले जन्नत में, वो गए जन्नत الفردوس में, वो दाखिल हुए जो नमाज पढ़ते हैं तो खुशू और खुदू के साथ। और जो इंसान खुशू खुदू के साथ नमाज ना पढ़ा तो उसकी नमाज वैसे ही है, कहा जाता है जैसे हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह बड़ी प्यारी बात कहते कहते जिस तरह से इंसान का जिस्म बगैर रूह के बेकार, ऐसे नमाजी की नमाज बगैर खुशू के बेकार। नमाज उसी वक्त तक नमाज है जब तक कि नमाज में क्या हो, रूह यानी खुशू और खुदू हो। खुशू खुदू ना हो तो नमाज किसी काम की नहीं रह जाती। अल्लाह ताला से दुआ करो हमें खुशू और खुदू नसीब फरमाए। यही खुशू और खुदू वाली नमाज होगी तो फिर अन्नस्सलाता तनहा अनिल फहशाई वल मुनकर, ये नमाज है जो इंसान को बुराई से, बेहयाई से, हरामकारी से, गुनाहों से रोकेगी और अल्लाह ताला की फरमाबरदारी पर आमादा करेगी। नबी अलैहिस्सलाम साहब ने साथ फरमाया, ऐ लोगों खुशू खुदू का ख़ास ख्याल रखना, चूँकि इन अव्वलो मा युरफ़ऊ मिन हाज़िहिल उम्मा, इस्लाम की दीन की सबसे पहली चीज़ जो उम्मत से उठ जाएगी वो खुशू होगा, या इस कदर खुशू उठ जाएगा कि हत्ता जुमे के दिन जामे मस्जिद में जाओगे तो ला तराफ़ीहा रजुलन ख़ासियन, इतनी बड़ी नमाज मस्जिद के अंदर एक भी तुमको खुशू खुदू आला नमाजी नज़र ना आए। अल्लाह अकबर। आज नमाजों को कुछ यूँ ही है मामला, अल्लाह ताला से दुआ करो अल्लाह ताला हमारे नमाजों में खुशू पैदा कर दे। ये पांच चीज़ें हैं मेरे भाई, यही पांच चीज़ें जब हमारी नमाज में पैदा हो गई तो आपको क्या मिला। अब आगे नबी अलैहिस्सलाम फरमाते कान लहू अलल्लाह अहदुन, ऐसे नमाजी के लिए अल्लाह ताला ने वादा कर रखा है कि ज़रूर इसके पहाड़ों के बराबर भी गुनाह होंगे तो माफ़ कर देंगे और यही जन्नत का मुस्तहिक होगा। वह मल्लम यफ़अल, और जिसने ऐसी नमाज ना पढ़ी, मुसलमान तो है मस्जिद में आ भी रहा है, फलैसा लहू अलल्लाह अहदुन, तो अल्लाह ताला का कोई उससे वादा नहीं। अब उसकी मर्द इंशा गफारा व इंशा अद्दबा, चाहे तो माफ़ करे और चाहे तो उसको वो जहन्नम में डाल करके सदा दे, अल्लाह की मर्जी। अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक नसीब फरमाए, ऐसी नमाज पढ़ने की तौफीक नसीब फरमाए जो नमाज अल्लाह ताला को कबूलियत को मकबूल हो और अल्लाह ताला को पसंद हो, और हर ऐसी नमाज इबादत से अल्लाह ताला बचाए जो नमाज अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल और वो इबादत अल्लाह ताला के यहाँ कबूल न हो। बाकी इंशाल्लाह अगले जुमेरात को अकूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु।